बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे, अल्लाह ताला की रहमतें बरकतें समेटने में मसरूफ़ होंगे। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं टी स्पून बीफ बनाने का एक नया और आसान तरीका, जो बनाने में बहुत आसान और बहुत ही मज़ेदार है। दोस्तों, चलते हैं, हम इसमें क्या शामिल करेंगे। अदरक, नींबू, शिमला मिर्च, नमक हस्बे ज़रूरत, 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर, 3 चम्मच धनिया पाउडर, 2 चम्मच कूटी हुई मिर्ची, आधा कप ऑयल, सिरका आधी कप। दोस्तों, सबसे पहले हम टीस्पून को कट लगाएंगे। ये चाँप में से निकलता है, चाँप के साथ होता है। ये इस तरीके से हल्के हल्के इसको कट देने हैं। अब हम इसमें आधी कप सिरका डाल देंगे। अब सब मसाले हम इसमें मिक्स कर देंगे। अब हाथ की मदद से इसको मिक्स कर देंगे। अब अदरक लंबी लंबी कातर करके काट के हम इसमें डाल देंगे। शिमला मिर्च गोल गोल काट के हम इसमें डाल देंगे, इस तरीके से। अब 1 अदद नींबू हम इसमें काट के डाल देंगे। अभी 2 घंटे के लिए हम इसको रख देंगे, ताकि मसाला अच्छी तरीके से जज़ब कर ले। अब एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम आधा कप ऑयल डाल देंगे। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म करना है। अब हम इसमें टीस्पून डाल देंगे। अब हमने सारे इसमें टीस्पून डाल दिए हैं। अब ये पूरा मसाला हम इसमें डाल देंगे। आटे की मदद से इसको हम बंद कर देंगे। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसको दम पे रख के हल्की आंच पे चढ़ा देंगे। तकरीबन 45 मिनट तक इसको पकाना है। दोस्तों, आप देख लें, बिल्कुल हल्के अंगारों पे मैंने इसको चढ़ा दिया है। दोस्तों, मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना और दोस्तों में शेयर कर देना। बिल्कुल हल्की आंच पे इसको पकाना है। दोस्तों, अब ये तैयार हो गई है, तो हम इसको अब खोलेंगे। ये आप देख लें कितनी प्रेशर से भाप निकल रही है इसकी, माशाअल्लाह।
ज़बरदस्त। बिल्कुल गल गया है। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नई और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।